अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, हमारे यूट्यूब चैनल में आज हम आपके लिए एक न्यू प्रोडक्ट के साथ हाजिर हुए हैं। जिन मेरे भाइयों को बहनों को खांसी का इशू बहुत ज़्यादा रहता है और स्पेशल बलगमी खांसी का इशू जो है वो बहुत ज़्यादा रहता है, रेशा हो जाता है, सीना जकड़ा जाता है, सीने की जकड़न का शिकार होते हैं, कई कई दिनों तक जो है वो रेशा आ रहा होता है, खांसी लगी होती है। उन बहन भाइयों के लिए है ये स्पेशल सिरप। और 2 साल से ऊपर के जो बच्चे होते हैं, आप जानते हैं कि उनको भी इस तरह का मसला सर्दियों में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। तो आज हम एक CCL की न्यू प्रोडक्ट के साथ हाजिर हुए हैं जिसका नाम है साइनाचूरा। ये पाकिस्तानी फर्स्ट रेवोल्यूशनरी सोल्यूशन फॉर ऑल टाइप ऑफ कफ है वैसे तो, जिसमें आईवी लीव और कॉप्टिसाइजोम का एडिशन किया गया, कम्बिनेशन किया गया है, जो कि खांसी के लिए बहुत मुफीद है। कॉप्टिसाइजोम है इसमें और आईवी लीव जो है शामिल किया गया है। ये शुगर फ्री है, शुगर के पेशेंट को भी जो है ये यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा ये इसके किसी भी किस्म के कोई साइड इफ़ेक्ट आपको और आपके पेशेंट्स को जो है वो नहीं होंगे, और इसके साथ साथ किसी भी किस्म की करवाहट जो है वो भी आपको फील नहीं होगी। और अगर इसके डोजेज की बात की जाए तो 5 ml 2 से 6 साल के बच्चों में इसका यूज़ करवाया जाता है दिन में 3 मरतबा। उसके बाद जो 7 से 14 साल के बच्चे हैं उनको ये 10 ml तक आपने यूज़ करवाना है दिन में 3 मरतबा। और अडल्ट में अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हैं तो ये 15 ml तक आपने यूज़ करना है। इसका किसी भी किस्म का साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ये शुगर फ्री है और CCL फार्मास्यूटिकल की ये प्रोडक्ट मार्केट में इजीली अवेलेबल है। तो आप ये डॉक्टर के मशवरे से भी यूज़ कर सकते हैं। बेहतर यही है कि आप डॉक्टर से जो है वो मशवरा कर लें। बाकी ये बहुत, अगर आपका साइनाचूरा के हवाले से कोई क्वेश्चन है तो वो हमें आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी मुफीद वीडियोस आपको आने वाले वक्तों में भी मिलती रहे।